हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द क्लास। आई एम गुलीन सिंह, योर मैथ्स एजुकेटर। और आज हम करेंगे हमारा नेक्स्ट चैप्टर, दैट इज रैशनल नंबर्स। सो इन दिस चैप्टर वी आर गोइंग टू स्टडी दैट व्हाट आर रैशनल नंबर्स एंड हाउ डू वी परफॉर्म द वेरियस ऑपरेशंस ऑन दीज नंबर्स, दैट इज एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लीकेशन एंड डिविजन। सो लेट्स मूव फॉरवर्ड। First of all, ACO school exams with Unacademy. This is about the Unacademy Plus and Iconic subscription, जिस पे मिल सकता है आपको flat 10% off if you use my code SPGSS10. तो आपको instant discount मिल जाएगा। For more information, visit the Unacademy Learning app where you will get all the information about the prices. So to download the app, you can visit Google Play or App Store and download it free of cost. And again, use the invite code SPGSS10. Welcome to my class, everyone. I am Gurleen Singh, math, your maths educator with 2+ years of teaching experience through online and offline modes. Also qualified for assistant professor through the UGC NET exam. So let's begin with our today's topic, that is rational numbers. So rational numbers are a part of the real number system, right? जिसके अंदर हमारे पास होते हैं natural numbers. We all know what are natural numbers. They start with zero and go up till infinity, right? No, sorry. They start from one and go up till infinity. राइट उसके बाद जो द बिगर सर्कल कंटेन्स होल नंबर्स, ठीक है, क्योंकि इसमें एक एक्स्ट्रा क्या होता है, वी हैव एन एक्स्ट्रा नंबर जीरो विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। देन नेचुरल नंबर्स और होल नंबर से बड़े नंबर्स, ठीक है, दैट इनगल्फ दीज नंबर्स ऑल्सो आर इंटीजर्स। सो बेसिकली इंटीजर्स आर पॉजिटिव एज वेल एज नेगेटिव होल नंबर्स। नेक्स्ट टाइप ऑफ नंबर्स वी हैव रैशनल नंबर्स विच कैन बी रिटन इन द फॉर्म ऑफ पी अपॉन क्यू, मतलब जो फ्रैक्शन के फॉर्म में लिखे जा सकते हैं। Also, they have their negative counterparts. So basically, positive and negative fractions. ठीक है, but इसमें वही fractions include होती हैं जब जिसको हम decimals में अगर convert करते हैं तो वो terminating होती है और repeating होती है। Terminating मतलब जैसे 2.65 answer आ गया, it does not get a carry forward like 2.65379, इस तरह से they don't keep on getting carried away. So these are our rational numbers and the second part is our irrational numbers, जिसमें pi and root की values आती हैं, which you are going to learn in your higher classes. So basically a rational number can be defined as any number which can be represented in the form of p upon q, where p and q are integers and q is not equal to zero. So p upon q मतलब this is in the form of numerator upon denominator and denominator should not be equal to zero. Why? Because division by zero is not possible. For example, my numerator, let's say, is 11, ठीक है, and denominator is zero. तो जब आप इसको divide करोगे, you are not going to get any answer, ठीक है? Zero, 11 से zero ही होता है, तो आपका जो remainder है, it will keep coming and this division becomes not defined, right? So denominator जो है वो zero नहीं होना चाहिए. So I can take any positive or negative numbers. For example, 11/2 is a rational number. 5/6 is a rational number, -7/2 is a rational number, right? If I write a whole number over here, for example, I am writing 20. So, agar main poochu kya 20 ek rational number hai? Kya ye p upon q ki form mein hai? Yes, of course. Because abhi humne peeche chart mein dekha ki sare natural numbers, whole numbers and integers are a part of rational numbers. And isko main 20 upon 1 ki form mein likh sakti hu. That is in the form of p upon q and q is not equal to 0. So basically, all your positive and negative fractions are called rational numbers. Okay, moving forward, let's look at the properties of rational numbers. That is the rational number in the standard form. अब standard form को हम ना lowest form भी कहते हैं. आप सबने पढ़ा होगा कि इस fraction का lowest form लिखो. So basically, that is also the same thing in our rational numbers. A rational number is in standard form if the only common factor between the numerator and the denominator is 1. मतलब इसको हम कह देते हैं लोएस्ट फॉर्म में है, ठीक है, एंड द नेगेटिव साइन अकर्स ओनली इन द न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर इज ऑलवेज अ पॉजिटिव इंटीजर, राइट। ओके, फॉर एग्जांपल जैसे कि मैंने लिखा 5, लेट्स से 5/10, 5/-10 है मेरा रैशनल नंबर, ठीक है। अब डिनोमिनेटर में भी तो नेगेटिव साइन हो सकते हैं क्योंकि मैंने क्या बोला था, पी एंड क्यू दोनों क्या है, इंटीजर्स है, तो जो क्यू है दैट इज ऑल्सो एन इंटीजर एंड इंटीजर कैन बी नेगेटिव ऑल्सो, सो योर सो द नंबर इज 5/-10। अब इसको लोएस्ट फॉर्म में अगर मैं लेके आती हूँ, 5/1 = 5, 5/2 = 10 और ये कितना हो गया 1/-2। अब सेकेंड कंडीशन क्या है स्टैंडर्ड फॉर्म में होने की, दैट द डिनोमिनेटर इज ऑलवेज पॉजिटिव।
सो आई हैव द लिबर्टी, ये जो नेगेटिव साइन है इसको मैं बाहर ले लेती हूँ, दैट इज इन द न्यूमरेटर, एंड नीचे जो है आई विल राइट द पॉजिटिव नंबर. सो इट डजंट मैटर, आई हैव द लिबर्टी टू टेक द नेगेटिव साइन इन द न्यूमरेटर, क्योंकि इट विल स्टिल रिमेन अ नेगेटिव नंबर. मुझे यही दिखाना है कि एक नेगेटिव नंबर है, सो आई कैन टेक द साइन इन द न्यूमरेटर ऑल्सो. सो जब आपको एग्जाम में अगर इस तरह से क्वेश्चन आते हैं कि 5/-10 को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है, पहले उसको लोएस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करो, एंड इफ द नेगेटिव साइन इज इन द डिनोमिनेटर टेक इट टू द न्यूमरेटर, एंड दिस बिकम्स द स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ द रैशनल नंबर. ठीक है, आई होप यू गॉट इट. ओके, रिड्यूस द फॉलोइंग टू स्टैंडर्ड फॉर्म. अब मुझे इन सारे नंबर्स को स्टैंडर्ड फॉर्म में लेकर आना है, एंड आई विल रिमेंबर टू इंपॉर्टेंट कंडीशंस. ओके, लेट्स गो विद द फर्स्ट वन. ये वी कैन डू इट बाय 13, राइट? दिस इज -26/65. ओके, सो 13, जस्ट अ सेकेंड. ओके, 13 टू से 26 होता है, सो यहाँ पे मैं लिखूंगी 2, एंड क्योंकि नेगेटिव साइन है सो डोंट फॉरगेट टू पुट द माइनस साइन, एंड 13 × 5 = 65, सो दिस बिकम्स -2/5, राइट? ओके, मूविंग फॉरवर्ड, वी हैव 13/91. सो आई कैन सी कि 13 तो वैसे ही प्राइम नंबर है, सो इफ आई हैव टू चेक तो मैं किसे चेक करूंगी, आई चेक विथ 13 ओनली इफ 91 इज इट्स मल्टीपल और नॉट, राइट? सो इफ यू रिमेंबर द टेबल ऑफ 13, 13 × 1 = 13, 13 × 7 = 91, सो योर लोएस्ट फॉर्म इज 1/7. ओके, द नेक्स्ट नंबर इज 42/-64, राइट? So you can do it with various numbers also. Okay, अगर हम इसको करते हैं, let's start with 2, ठीक है? अब अगर आपको you remember, अगर हम fractions की बात करते हैं, ठीक है, so हम उसको धीरे धीरे we bring it in the lowest form. कोई भी common, जब भी देखो पीछे दोनों में क्या है, we have even numbers, so definitely both of them will go by 2, ठीक है? So 2 × 21 = 42. 2 × 3 = 6, and 2 × 2 = 4, and यहाँ पे नेगेटिव साइन भी है, डोंट फॉरगेट द नेगेटिव साइन, ठीक है? ओके, सो इज दिस आवर लोएस्ट फॉर्म नाउ? राइट, एंड अब लोएस्ट फॉर्म में आने के बाद वी ऑल्सो हैव टू पुट द नेगेटिव साइन एट द राइट प्लेस, विच इज इन द न्यूमरेटर, दैट इज -21/32, राइट? क्लियर टू एवरीवन? तो यहां पे छोड़ मत देना, ऑलवेज ब्रिंग द नेगेटिव साइन इन द न्यूमरेटर. ओके, मूविंग फॉरवर्ड, इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स. तो इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स क्या होते हैं? टू ऑब्टेन एन इक्विवेलेंट रैशनल नंबर एज द गिवन नंबर, मल्टीप्लाई द न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर बाय द सेम नॉन इंटीजर, नॉन जीरो इंटीजर. जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे लिखा है 3/4. 3/4 का मुझे इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है, सॉरी इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स निकालना है. इन दैट केस आई हैव टू मल्टीप्लाई द न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर बाय द सेम नॉन जीरो इंटीजर. क्यों? सेम से अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगी एंड वेन आई विल ब्रिंग इट इन द लोएस्ट फॉर्म, तो ये दोनों तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो कॉमन फैक्टर इज गोइंग टू गेट कैंसल्ड आउट एंड आई विल गेट माई ओरिजिनल आंसर ओनली. सो बेसिकली मैं नंबर चेंज नहीं कर रही हूँ, ठीक है, जस्ट उसको उसके मल्टीपल्स की फॉर्म में लिख रही हूँ. जैसे फॉर एग्जाम्पल, लेट एक्स बी इक्वल टू 2, सो 3 × 2 = 6 एंड 4 × 2 = 8, तो ये कितना हो गया 6/8. और जब आप 6/8 को उसकी लोएस्ट फॉर्म में लाओगे, 2 × 3 = 6, 2 × 4 = 8, यू विल गेट द ओरिजिनल नंबर, ठीक है? तो इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस फाइंड आउट करने के लिए यू कैन ऑल्सो डू 3 × 50/4 × 50. बस क्या करना है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को कॉमन फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करना है, ठीक है? सो दिस बिकम्स 150 एंड दिस बिकम्स 200, जिसको जब मैं लोएस्ट फॉर्म में लेके आऊंगी मेरे पास वापस 3/4 आ जाएगा. ओके, क्लियर टू एवरीवन? एंड अगर आप नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो डोंट फॉरगेट टू पुट द नेगेटिव साइन बोथ इन द न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर. ओके, गिव अ रैशनल नंबर. ओके, चलो, गिव अ रैशनल नंबर इक्विवेलेंट टू 6/7 विद न्यूमरेटर इज इक्वल टू -42. ठीक है, न्यूमरेटर कितना होना चाहिए? -42 होना चाहिए. सो नंबर क्या है? 6/7. अब इन दोनों को मैंने सेम नंबर से मल्टीप्लाई किया और जो न्यूमरेटर है वो -42 आ रहा है. ठीक है, तो ऑब्वियसली जो मेरा x है, x की वैल्यू नेगेटिव होनी चाहिए. 6 × x = -42, तो x की वैल्यू कितनी होगी? -42 / 6 = -7.
सो दिस इज 6 × -7 / 7 × -7. तो न्यूमरेटर तो मुझे पता ही है 42 आना चाहिए एंड 7 × 7 = 49, राइट? तो ये भी क्या आएगा, दिस विल ऑल्सो बिकम अ नेगेटिव नंबर, दैट इज -49. क्लियर? गिव अ रैशनल नंबर दैट इज इक्विवेलेंट टू 6/7 विद न्यूमरेटर इज 42. इफ न्यूमरेटर इज 42 एंड माय डिनोमिनेटर शुड ऑल्सो बी नेगेटिव, ताकि ये माइनस और माइनस साइन को जब मैं कैंसिल आउट करूँ और इसको जब मैं लोएस्ट फॉर्म में लेकर आऊंगी, जैसे 7 × 6 = 42 एंड 7 × 7 = 49, तो मेरे पास वापस वो ओरिजिनल नंबर आ जाएगा विच वॉज पॉजिटिव, राइट? ओके, लेट्स सी वन मोर क्वेश्चन. गिव अ रैशनल नंबर दैट इज इक्विवेलेंट टू 4/9, ठीक है? और इस केस में मुझे क्या गिवन है, डिनोमिनेटर इज इक्वल टू 24, ठीक है? तो मुझे न्यूमरेटर फाइंड आउट करना है, राइट? ओके, सो इन दिस केस 9x इज इक्वल टू 24, तो x की वैल्यू कितनी होगी, इट विल बी 24/9, ठीक है? तो अब मैं क्या कर सकती हूँ, 4 × 24/9 / 9 × 24/9. तो मैंने x की वैल्यू फाइंड आउट की थी, सो इन दिस केस आपका जो नंबर है, जो आंसर है, वो फ्रैक्शंस की फॉर्म में आएगा या डेसिमल की फॉर्म में भी आ सकता है, सो इट्स अप टू यू. आपको बस x की वैल्यू निकालनी है एंड यू हैव टू पुट इट इन द प्लेस ऑफ x, राइट? ओके, सो ये 9 से 9 तो कैंसिल आउट हो रहा था, सो वी आर ऑलरेडी गेटिंग 24 इन द डिनोमिनेटर. एंड अगर हम न्यूमरेटर की बात करें, दिस इज 4 × 24 विच इज 96 एंड 96/9, सो दिस इज 10.67, ठीक है? क्लियर? सो डोंट वरी, आपको डेसिमल वाले क्वेश्चंस नहीं आएंगे एग्जाम में, इट्स जस्ट हाउ टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एक्स, ताकि आप न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हो. ओके, लेट्स मूव फॉरवर्ड. विच ऑफ द फॉलोइंग आर इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स, तो मुझे इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स फाइंड आउट करना है. यहाँ पे ये नेगेटिव 5/9 है और यहाँ पॉजिटिव 5/9 है, सो ऑब्वियसली दे आर नॉट इक्विवेलेंट टू ईच अदर, क्योंकि लोएस्ट फॉर्म में ये सेम नहीं आ रहे हैं. ओके, देन वी हैव 16/7 and 38/14. इन दिस केस लेट्स ब्रिंग देम टू द लोएस्ट फॉर्म फर्स्ट, ताकि हम देखें कि ये इक्विवेलेंट है कि नहीं है. ओके, सो 2 × 19 = 38 and 2 × 7 = 14. सो 16/7 is not equal to 19/7, तो ये भी इक्विवेलेंट नहीं है. देन वी हैव 3/5 and 18/40, ठीक है? दिस इज 40. 2 × 9 = 18 and 2 × 20 = 40. तो ये लोएस्ट फॉर्म में 9/20 आ रहा है, विच अगेन इज नॉट इक्वल टू 3/5. सो नाउ लेट्स लुक एट द लास्ट वन, -3/2 and 38/50 - 57. तो पहले हम इसको लोएस्ट फॉर्म में लेकर आते हैं, राइट? 19 × 2 = 38 and 19 × 3 = 57, एंड यहाँ पे ये नेगेटिव साइन आएगा. सो दिस इज -2/3 = 2/-3. क्यों? क्योंकि नेगेटिव साइन को न्यूमरेटर में लेके जाने की लिबर्टी है मुझे, सो -2/3 = -2/3, एंड इनका कॉमन फैक्टर क्या था, 19 वॉज द कॉमन फैक्टर, जिसको कैंसिल आउट करके आई विल गेट द सेम ओरिजिनल नंबर, ठीक है? तो मतलब मैंने -2/3 को न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को 19 से मल्टीप्लाई किया था, दैट्स व्हाई आई एम गेटिंग -38/57, राइट? आई होप इट्स क्लियर टू एवरीवन. ओके, मूविंग फॉरवर्ड. ओके, वन मार्कर क्वेश्चन फॉर यू. विच ऑफ द फॉलोइंग रैशनल नंबर्स इज इक्वल टू इट्स रेसिप्रोकल. सो रेसिप्रोकल क्या होता है, मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर जो है वो इंटरचेंज हो जाता है. इस तरह से न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर बिकम्स डिनोमिनेटर अपॉन न्यूमरेटर, राइट? सो विच ऑफ द फॉलोइंग रैशनल नंबर्स इज इक्वल टू इट्स रेसिप्रोकल. तो चलो यहाँ पे देखते हैं, ये है 0/1, ठीक है? और इसको अगर मैं रेसिप्रोकल करूंगी, 1/0 बन जाएगा, विच इज ऑब्वियसली नॉट इक्वल टू ईच अदर, बिकॉज दिस इज नॉट डिफाइंड एंड दिस इज 0. देन आई हैव 1/2, इसका रेसिप्रोकल 2/1 होगा, हाफ इज नॉट इक्वल टू 2. अगेन दिस इज 2/1, विच इज नॉट इक्वल टू 1/2. बचा क्या, ऑप्शन ए, क्योंकि दिस इज 1/1 एंड इसका रेसिप्रोकल अगर मैं करती हूँ, दैट इज ऑल्सो 1/1. सो ए इज द करेक्ट ऑप्शन. ओके, एंड नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन इज राइट द फॉलोइंग इन डिसेंडिंग ऑर्डर. डिसेंडिंग मतलब बड़े से छोटा. नाउ इन ऑर्डर टू कंपेयर द रैशनल नंबर्स, कंपेयर करने के लिए रैशनल नंबर्स को मुझे क्या करना पड़ता है, मेक द डिनोमिनेटर सेम, डिनोमिनेटर को सेम करना पड़ता है. ओके,
जैसे 1/3 -2/9 एंड -4/3 राइट. सो नाउ अब इसको कंपेयर करने के लिए मुझे देखना पड़ेगा ना डिनोमिनेटर अगर सेम होगा तो देन आई जस्ट हैव टू लुक एट द न्यूमरेटर एंड आई कैन से विच इज लार्जर एंड विच इज स्मॉलर. ठीक है, तो उसके लिए क्या करना है, वी हैव टू टेक द एलसीएम. तो इसका एलसीएम कितना आएगा, 9 राइट. 3 3 9 इंटू 1 is 3 ओनली. देन वी हैव -2 एंड दिस इज -12. ठीक है, 3 3 3 is 9 एंड 3 4 3 इंटू -4 इज -12. तो मेरे पास नंबर क्या हो गए हैं, 3/9 -2/9 एंड -12/9. अब अगर डिनोमिनेटर सेम है तो मुझे देखना है कि न्यूमरेटर में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है. तो ऑब्वियसली जो पॉजिटिव नंबर है वो सबसे बड़ा है, दैट इज 3. ठीक है, एंड विच इज कॉरेस्पॉन्डिंग टू 1/3. तो मैं पहले 1/3 लिख दूंगी, इट इज द ग्रेटेस्ट. उसके बाद बड़ा नंबर कौन सा है, -2/9 राइट, क्योंकि ये 0 के पास है. जो भी नंबर नंबर लाइन पे राइट हैंड साइड होते हैं वो ज्यादा बड़े होते हैं राइट. सो आई एम दिस इज कॉरेस्पॉन्डिंग टू व्हाट, -2/9 राइट. सो इस तरह से लिखूंगी कि ये ज्यादा बड़ा है उससे छोटा है, एंड लास्ट वाला नंबर कौन सा है, -4/3. सो टर्न्स आउट दे आर ऑलरेडी इन द डिसेंडिंग ऑर्डर. ठीक है, तो इसी तरह अगर असेंडिंग ऑर्डर में पूछा होता तो सबसे पहले आप सबसे छोटा नंबर कौन सा था, -12. तो -4/3 सबसे छोटा होता, इससे बड़ा है -2/9 एंड सबसे जो बड़ा है दैट इज 1/3 राइट. ओके, आई होप इट्स क्लियर टू एवरीवन. जस्ट मेक द डिनोमिनेटर सेम. ओके, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज ग्रेटर सेम, 5/6 और -4/3. अब अगेन कंपेयर करने के लिए मुझे एलसीएम लेना पड़ेगा. एलसीएम कितना आएगा, 6. सो दिस इज -5 एंड यहाँ पे क्या है, 3 × 2 = 6 एंड 2 × -4 = -8. तो ऑब्वियसली -5 > -8, तो मैं क्या लिखूंगी, -5/6 > -4/3 राइट. जस्ट मेक द डिनोमिनेटर सेम एंड एट द एंड डू द कंपेरिजन ऑफ द न्यूमरेटर्स ओनली राइट. सो दिस वन यू कैन ट्राई योर सेल्फ. आप पहले क्या करो, 14/-16 को लोएस्ट फॉर्म में लेकर आओ एंड देन मेक द डिनोमिनेटर सेम एंड यू विल बी एबल टू सॉल्व इट. ठीक है, जैसे कर ही लेते हैं, 2 7 = 14 एंड 2 × -8 = 16. तो ये क्या हुआ, -7/8 और यहाँ क्या है, 7/-8. सो इसको मैं ये भी लिख सकती हूँ ना, -7/8, बिकॉज आई कैन टेक द नेगेटिव साइन इन द न्यूमरेटर. सो विच ऑफ द फॉलोइंग इज ग्रेटर, तो आंसर आएगा बोथ आर इक्वल या फिर यू कैन राइट दैट दीज आर इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स. क्लियर. ओके, राइट 3 रैशनल नंबर्स बिटवीन 1/2 एंड 2/3. ठीक है, अब इस केस में भी मेरे पास मेरा वन रूल ही है, दैट इज मेक डिनोमिनेटर सेम राइट. अब उसके लिए क्या करना है, मुझे डिनोमिनेटर्स को ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है कि जो मेरा आंसर है राइट डिनोमिनेटर्स का वो सेम आए. ठीक है, जैसे 3 × 2 = 6 होता है, तो अगर मैं यहाँ पे 2 × 30 और यहाँ पे 3 × 20 कर दूँ तो क्या मेरा डिनोमिनेटर दोनों में 60 60 बन रहा है. अब अगर मैंने डिनोमिनेटर को 30 से मल्टीप्लाई किया है, मुझे न्यूमरेटर को भी 30 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा दोनों, और यहाँ पे 20 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ताकि बाद में मैं ये अगर इसको कैंसिल आउट करूँ आई गेट द सेम नंबर 1/2 एंड 2/3. दैट मीन्स आई एम नॉट चेंजिंग द नंबर्स राइट. सो दिस बिकम्स 30/60 राइट एंड दिस बिकम्स 40/60. अब आप इसके बीच में कोई भी रैशनल नंबर ढूंढ सकते हो, जैसे 31/60 हो गया, 35/60 हो गया, देन वी हैव 37/60, 39/60, एनी नंबर्स बिटवीन 30 and 40 बिकॉज द डिनोमिनेटर्स आर सेम. ठीक है, अगर मैं इसको सिंपली मान लो यहाँ पे 3 से मल्टीप्लाई कर देती एंड यहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई कर देती, तो मेरे पास आंसर जो है डिनोमिनेटर तो सेम हो जाता, बट आई कुड नॉट फाइंड 3 रैशनल नंबर्स. दिस बिकम्स 3/6 एंड दिस इज 4/6. तो इन दोनों के बीच में तो कोई रैशनल नंबर मुझे मिल ही नहीं रहा है राइट. सो दैट्स व्हाई मैंने पीछे 0 लगा दिया, ताकि आई गेट अ ग्रेटर डिस्टेंस टू फाइंड आउट मोर रैशनल नंबर्स. ओके, एंड नेक्स्ट मेन टॉपिक इज एडिशन ऑफ रैशनल नंबर्स. तो इसमें भी सेम चीज चलेगी एडिशन के लिए, दैट वी हैव टू मेक द डिनोमिनेटर सेम. इस केस में अगर देखा जाए, दिस इज +-6/9. तो आप इसको डोंट ब्रिंग इट इन द लोएस्ट फॉर्म, बिकॉज हेयर ऑलरेडी द डिनोमिनेटर्स आर सेम, सो आई कैन परफॉर्म द फ्रैक्शन. तो डिनोमिनेटर को अगर मैंने कॉमन ले लिया, यहाँ क्या बचा, 4 ± होता है, सो दिस इज -6.
अगेन प्लस 4 माइनस 6 इज इक्वल टू माइनस 2 बाय 9 एंड दिस इज योर आंसर राइट. सो इसमें मेरे को ऑलरेडी डिनोमिनेटर सेम गिवन था. ओके लेट्स सी दिस वन. माइनस 19 बाय 5 प्लस 25 अपॉन 15. चलो इसको लोएस्ट फॉर्म में लेके आते हैं. 5 3 इज अ 15 एंड 5 5 इज अ 25. नाउ ऐड 19 बाय 5 प्लस 5 बाय 3. मेक द डिनोमिनेटर सेम. ठीक है 3 इंटू 5 इज 15. 15 विल बी माई एल सी एम. दिस इज 3 इंटू माइनस 19 प्लस 5 इंटू 5. ठीक है सो दिस इज 27 57 और ये माइनस 57 प्लस 25 अपॉन 15 आएगा. ठीक है तो प्लस माइनस हो तो माइनस होता है. सो यू कैन परफॉर्म दैट. 57 माइनस 25 इज गोइंग टू गिव यू एंड आंसर जो है नेगेटिव आएगा क्योंकि बड़े नंबर के साथ नेगेटिव साइन है. सो माइनस 32 डिवाइडेड बाय 15 इज योर आंसर राइट. सो हमने क्या किया इसमें भी वी टुक द एलसीएम टू मेक द डिनोमिनेटर सेम एंड फिर जिस तरह से हम फ्रैक्शंस को ऐड करते हैं उसी तरह से हम रैशनल नंबर्स को ऐड करेंगे. देन वी टॉकिंग अबाउट सब्ट्रैक्शन ऑफ रैशनल नंबर्स. द स्टेप्स रिमेन द सेम दैट इज द डिनोमिनेटर शुड बी मेड इक्वल माइनस 6 बाय 21. सो मेक द डिनोमिनेटर कॉमन और न्यूमरेटर में क्या है 5 माइनस माइनस 6. सो दिस इज 5 प्लस 6 अपॉन 21. ठीक है दिस इज 11 अपॉन 21. सो वॉट यू कैन डू bring it in the it's already in the lowest form. So this is going to be your answer that is 11 by 21. ठीक है एंड यहाँ पे भी देखो माइनस 6 बाई 21 है. सो डोंट ट्राई टू ब्रिंग इट इन द लोएस्ट फॉर्म. दैट इज 3 टू जो 6 एंड 3 7 जो 21. तो उससे क्या होगा यू विल हैव टू रिपीट ऑल द स्टेप्स अगेन. इसमें ऑलरेडी डिनोमिनेटर सेम है. सो दैट मीन्स दैट नाउ आई कैन सिंपली सब्ट्रैक्ट देम. ओके ब्रिंग इन द लोएस्ट फॉर्म ओनली वेन द डिनोमिनेटर्स आर नॉट सेम. ओके ओके सब्ट्रैक्ट माइनस 3 बाय 8 फ्रॉम माइनस 5 बाय 7. तो माइनस 5 बाय 7 पहले आएगा. इसमें से मुझे माइनस करना है 3 बाय 8 राइट. सो माइनस 5 बाय 7 माइनस माइनस कितना होता है प्लस 3 बाय 8. अगेन आई एम गोइंग टू टेक द एलसीएम. अगर एक प्राइम नंबर होता है तो एलसीएम उन दोनों का प्रोडक्ट होता है. ठीक है सो दिस इज व्हाट 7 इंटू 8 विच इज गोइंग टू गिव यू 56. 8 इंटू माइनस 5 एंड हेयर आई हैव 7 इंटू 3. 8 इंटू माइनस 5 इज माइनस 40 प्लस 21 अपॉन 56. So plus minus is minus only. 40 minus 21 is 19 and it will be minus 19 upon 56. क्यों? क्योंकि बड़े नंबर के साथ negative sign है. So answer will also have a negative sign. So the right answer is minus 19 upon 56. So it is very similar to addition. बस बीच में यहाँ पे minus का sign है, वहाँ plus का sign होता है. All you have to do is make the denominator same. Okay. चलिए. सॉल्व द फॉलोइंग. सो ये मुझे गिवन है मिक्स फ्रैक्शन की फॉर्म में. ठीक है थ्री टू जो कितना होता है 6 एंड 6 वन थ्री टू जो 6 प्लस 1 विच इज 7. सो दिस इज 7 बाई 3 और यहाँ नेगेटिव साइन है. 5 फोर जो 20 20 प्लस 3 कितना हुआ 23 अपॉन 5. सो आई हैव ब्रॉट इट इन टू वॉट कन्वर्टेड इट इन टू इम प्रॉपर फ्रैक्शन फ्रॉम मिक्स फ्रैक्शन. ठीक है नाउ आई परफॉर्म द सेम स्टेप्स दैट इज मेक द डिनोमिनेटर सेम. 3 5 is a 15 and this is 5 into minus 7 plus 3 into 23. ठीक है जब 5 into minus 7 करोगे ये होगा minus 35 and this is plus 69. ठीक है divided by 15. So you can solve it. 69 minus 15 sorry 69 minus 35 is equal to 34 upon 15. This is the correct option. तो इसमें नेगेटिव साइन नहीं आएगा. क्यों? व्हेन यू विल सॉल्व इट बड़े नंबर के साथ जो साइन होता है वही हमारे पास इसमें आता है आंसर में. सो 34 बाय 15 इज द करेक्ट ऑप्शन. ओके दिस वन इज गोइंग टू बी योर होमवर्क. इफ यू आर वॉचिंग दिस वीडियो आई वॉन्ट यू टू सॉल्व इट योर सेल्फ एंड टेल मी द आंसर इन द कॉमेंट सेक्शन. ओके टेकिंग एक्स इज इक्वल टू माइनस 4 बाय 9 एंड वाई इज इक्वल टू 5 बाय 12 एंड जेड इज 7 बाय 18 फाइंड अ रैशनल नंबर which when added to x gives y. ठीक है सो मीन्स कि x में ऐसा क्या ऐड करूँ कि आंसर जो है y आए. तो वो कैसे पता लगेगा क्वेश्चन मार्क की वैल्यू क्या होगी जब ये इधर जाके माइनस हो जाएगा दैट इज y माइनस x राइट. तो सब्सटीट्यूट कर देते हैं. दिस इज 5 बाई 12 माइनस
माइनस फोर बाय नाइन. सो डोंट फॉरगेट कि x की वैल्यू ऑलरेडी नेगेटिव में है, राइट. सो दिस इज 5 + 4, दिस इज 12 and 9. ठीक है, इसका एलसीएम ले लेते हैं. वेन यू टेक द एलसीएम, इफ यू रिमेंबर, ऐसे लेते हैं, ठीक है, 3 4s are 12, 3 3s are 9, 3 1s are 3, 2 2s are 4, and 2 1s are 2, right? So this is 3 into 3, 9, 9 2s are 18, and next we have 18 into 2, which is equal to 36. तो आपका एलसीएम कितना आएगा? It will be, guys, it will come as 36. So this is 3 into 15, 12 3s are 36 होता है, sorry, 3 into 5, and this side we have 4 into 4, 9 4s are 36. So this is 15 + 16/36. So this becomes 31/36. तो मतलब अगर मैं x में, मतलब -4/9 में add करती हूँ 31/36, तो मेरा आंसर कितना आएगा? Equal to y, which is 5/12. तो आप इसको सॉल्व कर सकते हो, सॉल्व दिस थिंग योर सेल्फ एंड सी इफ द आंसर इज इक्वल टू 5/12, एंड डू टेल मी इन द कॉमेंट सेक्शन इफ दैट इज करेक्ट. ओके, राइट द फॉलोइंग नंबर्स इन डिसेंडिंग ऑर्डर. वी हैव ऑलरेडी डन दिस क्वेश्चन. ओके, नेक्स्ट वी हैव मल्टीप्लीकेशन ऑफ रैशनल नंबर्स. सो इट हैज अ वेरी सिंपल फॉर्मूला, दैट इज न्यूमरेटर इंटू न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर इंटू डिनोमिनेटर. सो दिस इज -6/5 इंटू 9/11. तो अब इसमें पहले देखो कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, नथिंग, ऑल ऑफ देम आर सेपरेट नंबर्स विद नो कॉमन फैक्टर्स. सो लेट्स डू दिस ऑपरेशन. सो दिस इज -6 × 9, विच इज इक्वल टू -54 अपॉन 5 × 11, विच इज इक्वल टू 55, एंड ऑफ कोर्स दिस इज योर आंसर. सो ऑलवेज फॉलो दिस, दैट इज न्यूमरेटर इंटू न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर इंटू डिनोमिनेटर. नेक्स्ट वी हैव 121/-11 इंटू -7/49, राइट. तो 11 1s are 11, एंड 11 × 11 is 121, एंड ये नेगेटिव साइन को भूलना मत. दिस इज 11/-1, विच विल गिव मी -11 ओनली, ठीक है. सो 7 1s are 7, 7 7s are 49. तो मेरे पास क्या बच रहा है? -11 × -1/7. सो न्यूमरेटर इंटू न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर इंटू डिनोमिनेटर. सो -11 × -1 इज गोइंग टू गिव मी +11, एंड 1 × 7 इज गोइंग टू गिव मी 7. सो माई आंसर इज 11/7. सो नेक्स्ट वी हैव डिविजन. डिविजन इज ऑल्सो, वी आर गोइंग टू डू इट इन द फॉर्म ऑफ मल्टीप्लीकेशन ओनली, बट वी हैव टू चेंज अ सर्टन थिंग्स. जैसे है 3/13, ठीक है, डिवाइडेड बाय -4/65. तो अब अगर आपको फ्रैक्शंस की जो डिविजन याद है कि उसमें हम क्या कर रहे थे, सो बेसिकली दिस मीन्स 3/13 होल डिवाइडेड बाय -4/65. सो इफ यू हैव टू टेक इट हियर, वी टेक द रेसिप्रोकल. हम इसका ना रेसिप्रोकल करके इसको न्यूमरेटर में लेके जाते हैं. सो दिस इज 3/13, राइट. दिस डिविजन विल बिकम मल्टीप्लीकेशन, एंड जो उसके बाद का नंबर है उसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, दैट इज 65/-4. सो नाउ यू कैन सॉल्व इट. जैसे कि 13 × 5 is 65, एंड 5 × 3 is 15. दिस इज 15/-4, और यू कैन ऑल्सो राइट इट एज -15/4, राइट. लेट्स सॉल्व वन मोर क्वेश्चन, एंड यू कैन प्रैक्टिस ऑल ऑफ योर एनसीईआरटी क्वेश्चंस ताकि आपके कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए. तो इसमें भी सेम स्टेप रहेगा. पहले तो ये जो डिविजन है इट विल चेंज इनटू मल्टीप्लीकेशन, एंड उसके बाद वाले नंबर्स का रेसिप्रोकल हो जाएगा, मतलब 7/1 बन जाएगा, राइट. ओके, सो लेट्स सी इफ एनीथिंग इज गेटिंग कैंसल्ड आउट. ओके, इसको 2 से कर सकते हैं. 2 4s are 8, राइट. 2 2s are 4, एंड 2 6s are 12. तो ये क्या बच रहा है? माइनस, ओके, वी कैन डू दिस फर्दर ऑल्सो. 2 2s are 4, एंड 2 × 13. लेकिन यहाँ पे नेगेटिव साइन था, ये मत भूलना. दिस इज -2/13 इंटू 7/1. सो नाउ वील डू न्यूमरेटर इंटू न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर इंटू डिनोमिनेटर. सो 7 × 2 is -14, एंड 13 × 1 is 13. सो -14/13 इज योर आंसर. तो कुछ नहीं करना है, बस डिविजन के साइन को मल्टीप्लीकेशन में चेंज करना है, और उसके बाद जो नंबर्स थे उसका रेसिप्रोकल ले लेंगे, ठीक है. ओके, सो दैट्स ऑल इन योर चैप्टर रैशनल नंबर्स, जिसमें हमने किया एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लीकेशन एंड डिविजन, हाउ टू फाइंड आउट इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स, एंड व्हाट आर स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ रैशनल नंबर्स.
So moving forward, this is about the Unacademy subscription features, which has a lot of benefits and very less cost. For example, learn live from the comfort of your home. घर बैठे बैठे आराम से पढ़ो, इधर उधर भागने की कोई जरूरत नहीं है. ठीक है, सारे सब्जेक्ट्स इसके अंदर इंक्लूडेड हैं. सारे सब्जेक्ट्स, सारे चैप्टर्स विल बी टॉट टू यू बाय द टॉप एजुकेटर्स ऑफ द कंट्री. रेगुलरली डाउट सारे सॉल्व किए जाएंगे. प्रैक्टिस टेस्ट, लाइव टेस्ट सीरीज, बैच कोर्सेज. बेसिकली यू आर गोइंग टू गेट नोट्स ऑफ ऑल द सब्जेक्ट्स एंड ऑल द चैप्टर्स इन द PDF फॉर्म. अगर हम प्राइसिंग की बात करें, प्राइजेस बहुत ही कम है. यू कैन ऑल्सो विजिट द Unacademy लर्निंग ऐप फॉर मोर इन्फॉर्मेशन अबाउट द प्राइजेस एंड यूज द इनवाइट कोड SPGSS10. ठीक है, डिफरेंट पैकेजेस हैं. 3 months, 6 months, 12 months, 18 months, आप 2 साल का ले सकते हो, 24 months का भी ले सकते हो. एंड द बेस्ट थिंग इज यू कैन पे पर मंथ. ठीक है, मंथली पेमेंट भी कर सकते हो. सो इट वॉन्ट बी अ बर्डन ऑन योर पेरेंट्स ऑल्सो. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू बाइंग फॉर 12 months, आपका टोटल कॉस्ट है ₹15,000. ठीक है, पर अगर आप पर मंथ पे करते हो, यू हैव टू पे ओनली ₹1,250 पर मंथ, ₹1,250 ओनली, इन विच ऑल योर सब्जेक्ट टेस्ट सीरीज नोट्स एंड PDF मटेरियल इज included. Also, you get flat 10% off if you use the code SPGSS10. Right, moving forward, about Iconic, इसमें प्लस के सारे फीचर्स होने के साथ साथ यू गेट अ पर्सनल मेंटर. मतलब एक टीचर, एक स्टूडेंट एंड ऑल द फोकस विल बी ऑन यू. फोकस, स्पेशल अटेंशन, जैसे कि होम ट्यूशंस में होता है. ठीक है, रेगुलर डाउट सॉल्विंग सेशंस होंगे, वीकली रिपोर्ट मिलेगी, आपको स्टडी प्लानर मिलेगा, टाइम टेबल मिलेगा अबाउट हाउ यू कैन इम्प्रूव योर परफॉर्मेंस एंड टॉप योर क्लास. अगर इसकी बात करें, इसके प्राइसेस हल्के से प्लस से ज़्यादा है, बट देन बेनिफिट्स आर ऑल्सो मोर एंड पर मंथ कॉस्ट इज वेरी लेस. राइट, एंड यू ऑल्सो गेटिंग स्पेशल इंडिविजुअल अटेंशन. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू बाइंग फॉर 18 months, तो आपको सिर्फ ₹1,944 पर मंथ पे करना है. ठीक है, जिसके अंदर सारे सब्जेक्ट्स, पर्सनल मेंटर, नोट्स, स्टडी टेबल, स्टडी प्लानर, टाइम टेबल, एवरीथिंग इज इंक्लूडेड. ऑल्सो यू गेट 10% ऑफ इन दिस ऑल्सो, इवन इफ यू पे इन पार्ट्स. अगर पर मंथ पे करो तो भी इंस्टेंट 10% ऑफ तो हो ही जाएगा इफ यू विल यूज द कोड SPGSS10. So that's all for today. I hope you understood the chapter. If you have any doubts, you can ask me in the comment section. I'll be more than happy to answer them. Don't forget to like, subscribe and share to the share our channel with your friends. And let's crack it with Unacademy. Thank you so much. Bye-bye.